स्टार सिटी और स्पोर्ट दोनों का सेम इंजन होता है क्या भैया? देखिए तो ये है करेंग और टाइमिंग चेन डलेगा और हेड बन रहा है। यहाँ इंजन बना है। आज लेट हो गया वीडियो बनाने में, कहा कि काम इतना था कि काम नहीं कर पाए, इसीलिए वीडियो नहीं बना पाए। और लास्ट में हम बना रहे हैं अभी टाइम। ये देखिए इंजन खुला हुआ है मेरा, अभी बना रहे हैं और ये हेड फिट कर रहे हैं। भुटका में ये देखिए मैग्नेट कवर है और सेल्फ गरारी, सेल्फ छोटा पिनियन बड़ा पिनियन वहाँ पे है। आगे का चैन मैग्नेट और इनका मैग्नेट भी टूटा हुआ है। ये देखिए बाती करा मैग्नेट नहीं बदलेंगे। आप बताइए क्या किया जाए? चलिए हम अपना गाड़ी चढ़ा खाली तो तैयार दिमाग पर